क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा झरना है जो ऊपर की तरफ बहता है, नीचे की तरफ नहीं। वीडियो देखने से पहले एक मजेदार चैलेंज है। अगर आप पाकिस्तान से हो, कमेंट में पाकिस्तान लिखो, और अगर मेरी तरह इंडिया से हो तो बिना टाइम बर्बाद किए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करो। इसे कहते हैं अपसाइड डाउन वाटरफॉल, और ये आयरलैंड में मौजूद है। दरअसल यहाँ हवा इतनी तेज चलती है कि पानी गुरुत्वाकर्षण को मात देकर नीचे गिरने के बजाय ऊपर उड़ने लगता है।